हो सकता है आपको हियरिंग लॉस हो, लेकिन आपको इसके बारे में पता ही ना चले। ऐसे ही धीरे धीरे हियरिंग एबिलिटी डिक्रीज होती जाएगी और आप अपने चाहने वालों से दूर होते चले जाएंगे। अगर इसको टाइम से रोकना है और अपनी हियरिंग को सेफ रखना है तो जल्द से जल्द एक हियरिंग टेस्ट करवाना जरूरी है, ताकि हियरिंग लॉस को आइडेंटिफाई करके प्रॉपर सॉल्यूशन यूज किया जा सके। आप ईयर सॉल्यूशंस में फ्री हियरिंग टेस्ट करवा सकते हैं। सिंपली अपनी एक अपॉइंटमेंट बुक करवाएं और हमारे क्लिनिक में विजिट करें। यहाँ एक एक्सपर्ट ऑडियोलॉजिस्ट आपका हियरिंग टेस्ट करेंगे और आपकी रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग एक आइडियल हियरिंग एड सजेस्ट करेंगे। हियरिंग टेस्ट एक पेनलेस प्रोसेस है जिसे ईयर सॉल्यूशंस ने आपके लिए और भी आसान बना दिया है। जल्द ही अपनी एक अपॉइंटमेंट बुक करवाएं और हियरिंग प्रॉब्लम से छुटकारा पाएं।